पहाड़ से निकल गए हैं, बहुत ज़्यादा देर तक भूल गए थे हम लोग और पूरी तरह झाड़ी ही झाड़ी है। और हमारी ये टीम मेंबर्स बोलेगा जी, ये छोटा मोटा लाठियों के सहारे हम लोग चल रहे हैं। और ये देखिए पूरा झाड़ी ही झाड़ी है। कैसा जा रहे हैं? ठीक जा रहे हैं? नहीं दिख रहा है।